ये है एक्रेलिक टेबल शील्ड। अभी ये कैसा असेंबल करना मैं आपको दिखाता हूँ। पहले हम ये डी शेप एंगलर्स को लेने का है। ये स्लॉट्स है ना, ये एक ही साइड है ना, सेम साइड जो अपन कड़के करने के टाइम में एक हाथ से वो पकड़ना और ये एक्रेलिक टेबल शील्ड ये लेना, ये एंगलर्स में फिट करना। पहले ऐसा एडजस्ट करके ऐसा लगाना। नेक्स्ट और एक एंगलर को लेने का है। अभी इसके अंदर से ये स्लॉट के से नीचे करना, ये भी सेम एडजस्ट कर दे तो नीचे आ जाएगा। एक्रेलिक टेबल शीट रेडी हो गया।